जरूरत समझो या हकीकत, तुम ही हो मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत। अक्सर आदमी ये लाइन बोल करके फंस जाता है, लेकिन मैं आपको फंसने नहीं दूंगा, क्योंकि मैं लेके आया हूं आपके लिए कंप्यूटर के PYQS मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, जो आपके इस एग्जाम के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं। अगर आपको चाहिए कि प्रैक्टिकल क्लास हो, थ्योरी क्लास हो, प्लस वो क्वेश्चन हो जो एग्जाम में आए हुए हैं, तो ये क्लास आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगी। और एग्जाम मतलब क्लास खत्म होने के बाद बताना कि ये क्लास कैसी लग रही है आपको। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं ये क्लास।